हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आप 20,000 से 25,000 की रेंज में एक अच्छा गेमिंग पीसी किस तरह बिल्ड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो बात आती है कि हम कौन सा पीसी बाय करें, कि i7 बाय करें, i5 करें या i3 करें। तो मैं आपको रिकमेंड जो करता हूँ वो है i5 थर्ड जनरेशन में आप बाय कर लें। ये आपको किसी भी शॉप से, हफीज़ सेंटर से, या अगर आप लाहौर से हैं तो आपको ये हार्ड रोड से मिल जाएगा। ये 9,000 से 10,000 की रेंज में आपको इजीली मिल जाएगा। और ये आप जब लें तो टावर में लें, क्योंकि डेस्कटॉप में जो आप पीसी लेते हैं उनका एक बहुत बड़ा फॉल्ट होता है कि एक तो वो हीट अप जल्दी हो जाते हैं। उसके बाद जब उनमें आप ग्राफिक कार्ड अपग्रेड करने लगते हैं तो उस टाइम वो बहुत ज़्यादा इशू करते हैं, यानी कि ग्राफिक कार्ड का साइज़ का बहुत बड़ा इशू होता है उनमें। तो जब भी लें आप टावर में लें। उसके बाद बात आती है कि रैम कौन सी परचेज़ करें। मीन्स के आजकल बहुत ये चला हुआ कि 16 GB रैम लें या 8 GB लें। तो इसमें रिकमेंड मैं आपको ये कर रहा हूँ कि अगर आपका बजट इतना है 25,000 या 20,000, तो आप 8 GB रैम लें। ये भी इनफ रैम होती है किसी भी गेम को खेलने के लिए। अब 16 GB रैम मुझे नहीं लगता कि अभी कहीं यूज़ हो रही होगी किसी गेम में। अभी जो लेटेस्ट आ रही है उनकी और बात है, लेकिन जिस तरह मैं आपको बता रहा हूँ कि GTA 5 हो गई या PUBG वगैरह, इन गेमों में जो यूज़ होती है 8 GB रैम से ज़्यादा नहीं यूज़ होती। आप DDR3 की 8 GB रैम लगाएं। मैं आप और एक और बात यहाँ के 2 GB की लगाएं रैम है। 4 स्लॉट्स होती हैं, और सिस्टम लेते वक्त ये बात ध्यान से देख लें कि कितनी स्लॉट्स है इसमें। 4 स्लॉट्स उसमें मस्ट होनी चाहिए, क्योंकि 8 GB की एक ही रैम लगाने से वो जल सकती है और आपका अच्छा भला नुकसान हो सकता है। इसीलिए आप वही पीसी लें जिसमें 4 स्लॉट्स हो और 2 GB की 4 रैम लग जाएँ। और इसका जो बजट होगा ये आपको आएंगी तकरीबन 4,000 रुपये की। ठीक है, मैंने रिसेंटली बाई की थी रैम। तो मैंने 4 GB बाई की थी तो मुझे 2,000 की पड़ी थी। 2,000 की भी नहीं, 200 लेस पड़ी थी इससे। लेकिन अभी डॉलर का जो प्राइस है थोड़ी अप हुई है, तो इसलिए मैं थोड़ा अपना एस्टिमेट थोड़ा बढ़ा के बता रहा हूँ। उसके बाद बात आती है कि ग्राफिक कार्ड कौन सा बाय करें। अब ग्राफिक कार्ड में मैं AMD वालों का तो बिल्कुल सजेस्ट नहीं करता है। इनके ग्राफिक कार्ड जो हैं मुझे कुछ नहीं, इनकी परफॉर्मेंस सही लगी, मैंने यूज़ करके देखे हुए हैं। आप बाय करें GTX 750। अब ये आपको जो मिलेगा इसकी रेंज होगी कोई 8 से 10,000 होगी, या मेरे ख्याल में 8,000 के करीब ही होगी। ये 8,000 में आपको GTX 750 मिलेगा। GTX 750 ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं, मैं आपको इसकी वेबसाइट दे देता हूँ। लेकिन पाकिस्तान में बहुत सारे लोग ऑनलाइन को प्रेफर नहीं करते, ऑनलाइन शॉपिंग को, क्योंकि इधर इतना भी ट्रेंड नहीं है। इसलिए आप किसी शॉप से भी जाके ले सकते हैं, लेकिन ये 9,000 से ऊपर नहीं होगा। ठीक है, इसमें आप जो गेम्स खेल सकते हैं वो है GTA 5, बैटलफील्ड का जो न्यू वर्जन आया हुआ वो मैंने खेली है। उसके बाद PUBG खेल सकते हैं, और न्यू जितनी भी गेम्स हैं ना, उन मैं ये नहीं कहता कि आप उन्हें अल्ट्रा सेटिंग पे खेल सकते हैं, आप उन्हें एक नॉर्मल सेटिंग पे खेल सकते हैं। ठीक है, इतनी कोई वो चीप सेटिंग भी नहीं होगी, लेकिन एक नॉर्मल सेटिंग पे आप इन्हें ईजिली प्ले कर सकते हैं। उसके बाद आती है हार्ड ड्राइव, कि हार्ड ड्राइव कितनी लगाएं। तो हार्ड ड्राइव आप मस्ट 1 TB की लगाएं, क्योंकि 1 TB से कम हार्ड ड्राइव अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं या आप कोई डिज़ाइनर हैं तो ये बिल्कुल सही नहीं है। क्योंकि आजकल जो गेमिंग आ रही है लाइक GTA 5 है, तो GTA 5 का जो पूरा सेटअप है वो खुद ऑलमोस्ट 60 GB का है। तो 60 GB में तो आपको अगर एक गेम होगी तो आपको लाजमी ये बाई करनी पड़ेगी, क्योंकि सी ड्राइव को मेमोरी देनी पड़ेगी। इसके बाद जब गेम प्ले होती है तो उसमें कितने सी ड्राइव कुछ अलग मेमोरी वो यूज़ होती है। तो ये 1 TB की बाई करें, ये मेरे ख्याल में आपको आएगी 3,500 की आएगी। ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं होगी। ये अच्छी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका नेम भी दे दूँगा कि कौन कौन सी चीज़ें बाई करें और किस कंपनी की बाई करें। उसके बाद अगर आपने SSD लगवानी है, आपका बजट में सोचा ना हो तो ये, लेकिन आपने अगर SSD लगवानी है, SSD ये है कि SSD से आपके जो एक तो बायोस ये जो बूट सिस्टम होता है वो तेज़ होता है। उसके बाद आपके सॉफ्टवेयर रन तेज़ होते हैं, क्योंकि SSD एक बहुत तेज़ काम करती है हार्ड ड्राइव की बनस्पत, क्योंकि विंडो हमारी इसमें होती है और हमारे सिस्टम को एक अलग जगह मिल जाती है एक विंडो वगैरह चलाने के लिए और सॉफ्टवेयर चलाने के लिए। ठीक है, तो इसकी जो प्राइस है कि ये आपने 120 GB की जो है
تو آپ ایس ایس ڈی جو بائی کریں وہ 120 GB کی بائی کریں اور 3000 تک ہوگی اس کی پرائس. اس کے بعد ایس ایس ڈی کا میں آپ کو بتا دوں کہ بہت سارے بینیفٹس ہوتے ہیں بٹ اس سے تھوڑا سا بجٹ آپ کا زیادہ ہوگا. ٹھیک ہے. تو اب بات آ گئی کہ کون سی ونڈو پہ چلائیں. تو ونڈو بہت سارے لوگ ابھی 7 یوز کر رہے ہیں. میں بالکل 7 کو پریفر نہیں کرتا کیونکہ 7 میں بہت سارے سافٹ ویئرز ہی نہیں ہیں گیمس کو رن کرنے کے لیے اسموتھلی. لائک اس میں نیٹ فریمر کا بھی بڑا مسئلہ ہے یہ سافٹ ویئرس کے لیے. اور میں اسے بالکل نہیں ریکمینڈ کرتا. آپ کو باہر سے علیحدہ سے اس کے لیے سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرنے پڑتے ہیں گیمنگ کو پلے کرنے کے لیے. اس سے اچھا آپ ونڈو 10 یوز کریں. ونڈو 10 یہ کہتے ہیں لوگ کہ کرپٹ ہو جاتی ہے. میں تو وہی یوز کر رہا ہوں. کوئی کرپٹ وغیرہ نہیں ہوتی. بہت عرصہ چل جاتی ہے اور ہر سافٹ ویئر کو اسموتھلی جاتی ہے. آج کے ٹیوٹوریل کا ہاؤ ٹو بلڈ اپ پی سی انڈر 20 to 25,000. اگر آپ کا بجٹ اس سے بھی لو ہے تو آپ پلیز کمنٹ میں بتائیں یا آپ اسے تھوڑا ہائی پی سی بائی کرنا چاہتے ہیں پھر بھی بتائیں. کوئی ہیلپ چاہیے پھر بھی کمنٹ میں بتائیں. میں آپ کا ضرور رپلائی کروں گا. اور مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں, لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو ضرور شیئر کریں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.